अस्सलाम वालेकुम जी। मैं सलीमा बेगम बोल रही हूँ। मैं रावलपिंडी से आई हूँ और मुझे ये काफ़ी अरसे से तकलीफ़ थी और मैं काफ़ी लोगों के पास गई हूँ, लेकिन इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ। तो अभी मुझे पता चला था, तो मैं डॉक्टर साहब के पास आई हूँ और इन्होंने मेरे 6 सेशन किए हैं। तो मुझे जो तकलीफ़ आखिर में थी, मुझे काफ़ी अच्छी फ़ील हुई है और मोरों का मसला भी काफ़ी बेहतर हुआ है। मेरा घुटनों का भी, कंधे मेरे, ये सारे बेहतर हो गए हैं। तो मेरे आप लोगों के लिए भी यही है कि आप ऑपरेशन की तरफ ना जाएं। बेहतर है कि डॉक्टर साहब से रब्ता करें और इनका इलाज बहुत अच्छा है। तो क्योंकि यहाँ पे कोई ऑपरेशन नहीं है, कोई दवाई नहीं है, तो थोड़ा सा तकलीफ़ तो होती है, लेकिन ये है कि बेहतर हो जाता है बंदा। वो वक्ती तौर की होती है, बाद में इंसान बेहतर हो जाता है और इतनी ज़्यादा ख़र्चा भी नहीं होता। तो आपके लिए भी मशवरा है कि आप भी इधर चक्कर लगाएं, आप देखें, इलाज करवाएं। इंशाअल्लाह आप भी बेहतर होंगे।